tongue in cheek answer to your tongue in cheek question. I'll give you one lakkar bagga for their kutte. One lakkar bagga, and that film is called Kutte. I didn't say anything. No, that's wonderful. We are animal lovers, so kutte bhi, lakkar bagga bhi saath mein rahenge. Of course. Just one last question, if I may. Basically, only when it comes to, you know, animal welfare, you know, and especially for celebrities, you know, so I personally feel it's always a double-edged sword, because the moment that particular celebrity is captured eating any non-vegetarian food, and then, you know, people are out to, you know, they'll troll them, you know, that this is hypocrisy. So it I is appreciate, you know, all of each one of you all can just comment on it this. It is. I and I'm willing to put my neck out and say it. It's big time hypocrisy. I called out my own hypocrisy 3 years ago. I was born in a Maithil Brahmin family. Oh. So fish was by default a staple diet. And when the lockdown happened in 2019, I lost my mother in 2020. I lost my mom. And then the lockdown happened. A lot of things in my life changed. And I was sitting with my dog, and I realized that if I love this dog, or main aur koi meat nahi khata tha, main sirf machli khata tha. Aur maine decide kiya ki nahi yaar, I can't be a hypocrite. And I have been vegetarian now for nearly 3 years. And I think, my humble opinion, my 2 cents, everybody has their freedom and they can choose to do what they want. But mera aisa manna hai ki we need to respect all living things. It's only our greed that attracts us to, and it's our conditioning. Like, I was conditioned to eat fish, right? Because it wasn't my choice that I was. So it's a much larger spectrum and a much wider thing we need to deal with. And we can't only judge people on one choice. We need to educate them. And then it's, I think, an instinctive thing here. So I can personally say I am a pure veg. I am married to a vegan who makes better vegan food than most vegetarian, non-vegetarian things does. I've had. So I'm lucky that way. Riddhi and the director and the miss, would you like to add to this? I actually, you know, after shooting for this film, I stopped eating chicken. ये पिक्चर देखने के बाद आप लोग बिरयानी छोड़ देंगे, इसकी गारंटी मैं देता हूँ. Guys, I have. I mean, I really enjoy my food. And but I told all of them that you guys have ruined me for life. I do not want to eat chicken after I've seen what I've seen in this film. And I've been honestly, I've been telling a lot of people the same. Guys, don't eat chicken. You don't know what is what anymore. You don't even know how it's cooked. And people have, I've got a lot of people thinking in the past few months. So this film will definitely do that much to you. Okay. Sir, would you like to add, please? Haan ji. To answer your first question, Riddhi ji. रिधि जी रुकिए, एक मिनट रुकना, और एक मिनट ये जरा जवाब दे दे. हाँ जी, थैंक यू. यार, लक्कड़ बग्गा हो, कुत्ते हो, भालू हो, लोमड़ी हो, जंगल में सबके लिए जगह है. यू नो, नेचर हैज इट्स ओन इकोसिस्टम, एंड दैट्स हाउ वी शुड ट्रीट आवर फिल्म्स आल्सो. इंस्टेड ऑफ कंपीटिंग विद वन अनदर, वी शुड चीयर फॉर ईच अदर. एंड टॉकिंग अबाउट माई पर्सनल चॉइसेस एंड हाउ आई सपोर्ट व्हाट आई बिलीव इन, एक तो है कि एक डायलॉग रंग दे बसंती में कि दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, एक वो जो बस देखते हैं, बर्दाश्त करते हैं, और दूसरे जो जिम्मेदारी लेते हैं अपनी तरफ से. सो दिस बंच इज दैट बंच, इज टेकिंग अ लिटिल इनिशिएटिव. यू आर नॉट ट्राइंग टू प्रीच एनीथिंग, यू हैव योर ओन चॉइसेस. पर पर्सनल लेवल पे आई ऑल्सो ट्राई टू डू, आई हैव स्टॉप्ड कंज्यूमिंग और वेयरिंग एनी लेदर प्रोडक्ट्स. पूरी तरह अवॉइड करना मुश्किल होता है, बिकॉज ऑफ द काइंड ऑफ यू नो वर्ल्ड वी लिव इन, एवरीथिंग इज सो मॉडर्नाइज्ड. आई एम ट्राइंग टू गो मोर टुवर्ड्स सस्टेनेबल फैशन, व्हिच इज एनवायरमेंटल फ्रेंडली. तो बस छोटा छोटा करो यार, बूंद बूंद सागर. थैंक यू, थैंक यू, वेल सेड. ऑल द बेस्ट टू ऑल द बेस्ट टू. अगला सवाल कहां पे था, माइक उनको पास कर दीजिए प्लीज. हाय अरुण, अंशुमन जी, क्या हो अगर रियल में लकड़बग्घा आप लोगों के सामने आ जाए, तो कैसे हैंडल करेंगे आप एंड कैसे ट्रीट करेंगे? मेरे सामने आया है, मैंने खतरों के खिलाड़ी किया था और मेरे सामने लक्कड़ बग्गा आया था. एंड बट वी आल्सो हैड अ लॉट ऑफ पीपल हु वर देयर टू कीप अस सेपरेट एंड मेक श्योर दैट द एनिमल डजंट क्रॉस अ सर्टेन लिमिट. बट इट्स वेरी स्केरी, हाइनास आर वेरी स्केरी. या बिकॉज आपको कुछ नहीं करना पड़ता, वो लकड़ बग्गा ही करता है. यार, मेरा एक दूसरा टेक है जानवरों के बारे में. मैं 5 साल का था तो अलाहाबाद में किंग कोबरा मेरे पांव के ऊपर से ऐसे चला गया था, फुल ग्रोन. हाँ, मेरे घर में रहता था. मैंने फिर उसको चेस किया देखने के लिए कि वो कहाँ रहता है.
तो मेरा ऐसा मानना है हर जानवर, सी एनिमल्स रिएक्ट टू इंस्टिंक्ट, दे डोंट अंडरस्टैंड लैंग्वेज. सो व्हाट यू नीड टू हैव इज अ क्लीन हार्ट, एंड व्हेन आई से अ क्लीन हार्ट, इट नीड्स टू बी अ कंसिस्टेंट क्लीन हार्ट. इट कांट बी अ कन्वीनियंट टेम्पररी सुपरफिशियल क्लीन हार्ट. लाइक क्लैरिटी. Clarity. So, if a real lakadbagga comes in front of me, I will be stupid to go and interact with it. But if I don't have an option, I will try to do what Arjun did in the film and try to tame it like best I have been taught to tame other four-legged creatures. And मुझे बहुत मजा आता है training देखने में. मैं Singapore Zoo में गया था, तो मैं वहाँ tigers, like regular tigers को देखता था जो trainers के साथ interact करते थे. और मैं 4 घंटे बैठ के उनको सिर्फ देखता रहता था कि क्या हो रहा है. और वो समझते थे, ऐसा नहीं है कि वो हमारी भाषा समझते हैं, लेकिन वो हमारी इंस्टिंक्ट को समझते हैं. तो अगर आई थिंक टू आंसर सर्स क्वेश्चन एंड योर क्वेश्चन टुगेदर, कि इट इज अबाउट अ कलेक्टिव कॉन्शियसनेस दैट वी नीड टू स्टार्ट गेटिंग मोर अवेयर, मोर कॉन्शियस, एंड एनिमल्स विल स्टॉप हार्मिंग अस. लाइक वी मी एंड माई वाइफ हैव बीन ऑन क्या कहते हैं, वी हैव सीन स्नेक्स इन द वाइल्ड and they have never attacked. They are chilling, taking the sun in. You don't disturb them, they don't disturb you. It's just simple. So Anshuman ji, lakadbagga se dar lagta hai aapko ya pathan se? Ek aur tongue in cheek question. Sir, pathan se dar nahi lagta, pathan se bahut pyar hai bachpan se. In fact, jab bhi mile hain unse, unhone sirf encourage hi kiya hai. Meri kismat achhi rahi hai ki mujhe ek ad karne ka mauka mila hai unke sath. समय बिताने का मौका मिला है, लेकिन सिर्फ प्यार है, सिर्फ प्यार और इज्जत. और लकड़बग्गा से डर नहीं लगता क्योंकि अब वो मेरा दोस्त बन गया इस फिल्म में. अंशुमन, ऋतु जी ने बताया कि ट्रेलर में आपकी पहली डेट है, और हमने आपको नोटिस, ऋतु जी ने बताया कि ट्रेलर में आपकी पहली डेट है एंड हमने आपको नोटिस किया आप कहीं पार्टीज में नहीं दिखाई देते, कहीं स्पॉटिंग नहीं होते, तो क्या ये वो रीजन है कि आप बहुत सारी फिल्में करते हैं या बॉलीवुड में होकर आपकी पहली डेट? मुझे कुछ समझा नहीं, अगर आप बता सकें. मुझे आपका सवाल नहीं समझ. मैं बहुत सारी फिल्में नहीं करता हूँ, शायद इसलिए क्योंकि मैं ज्यादा बाहर नहीं जाता, ज्यादा मेरे दोस्त यार नहीं है. नहीं यार, मुझे सच्ची में, मैं फिल्म ना भगवान सरस्वती है मेरे लिए. आप समझिए मेरी अपब्रिंगिंग, जो टीचर्स ने मुझे सिखाया है. तो मैं अपनी दुनिया में काम करता हूँ, मैं टाइम पे सोता हूँ, टाइम पे जागता हूँ, मेहनत करता हूँ, बहुत मेहनत करता हूँ. मुझसे ज्यादा मेहनत मेरे हिसाब से कोई नहीं करता. और ये मैं सच्चे दिल से बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं दिन रात सिर्फ काम करता हूँ. मैं शराब नहीं पीता, मैं सिगरेट नहीं पीता, मैं पार्टियाँ नहीं करता हूँ. और ये मेरा चॉइस है बचपन से, ऐसा नहीं है कि मैं एफर्ट करता हूँ. मैं ये नहीं कह रहा हूँ ये सही है ये गलत है, सबकी अपनी चॉइस है. लेकिन मैं कॉन्शियसली ट्राई करता हूँ कि मैं एक टाइम में एक फिल्म करूँ और उसको पूरी तरह से करूँ. सो लकड़बग्गा का जो पोस्टर था, जो ट्रेलर था, ये कोट था, ये फिल्म शूट होने से पहले मेरे दिमाग में था. जो कैंपेन आप शंकु मिसिंग के होर्डिंग्स देखेंगे बाहर, शंकु मिसिंग, शंकु इज इन द फिल्म, होर्डिंग्स जो पोस्टर्स लगे हैं. तो मैं कोशिश करता हूँ कि मैं एक टाइम में एक काम करूँ. तो जब मैंने शादी करके हनीमून पे गया, एक महीने मैंने चिल किया, कुछ नहीं किया, ठीक है. जब मैं काम करता हूँ तो मैं सिर्फ काम करता हूँ. टू दी आई मीन आई अनॉय सम पीपल समटाइम्स, बट दैट्स हाउ आई एम, दैट्स हाउ आई विल बी, एंड आई लाइक वर्किंग विद पीपल हु कैन वर्क अराउंड दैट. और फिर उससे पहले आपने प्लेज में भी काम किया है, तो आपको क्या लगता है कि मतलब इतनी सारी अच्छी फिल्म में आपने काम किया है बट आपको जो ड्यू मिलना चाहिए था अभी तक मिला नहीं है ड्यू, तो क्या कहेंगे उसके बारे में? सच बताऊं यार, देख ये जो मुझे लगता है भगवान जितना देता है जब देता है, फिलोसॉफिकली नहीं बोल रहा हूँ, उतना ही मिलता है. जहां तक ड्यू की बात है, मैं 30-40 साल तक अगर जिंदा रहा तो खेलूंगा. तो वो इवेंचुअली बच्चन साहब ने मुझे एक बार बोला था, मैंने उनके साथ जब शूट पे था, कि लॉन्ग रन में सब बराबर हो जाता है. तो मुझे बिल्कुल भी इस बात का ना गम है. मैं बहुत ज़्यादा खुश नहीं होता हूँ, बहुत ज़्यादा दुखी नहीं होता हूँ. मैं कोशिश करता हूँ पूरी मेहनत करने की. और जहाँ तक आपका सवाल है, अगर आप मुझे थोड़ा चाबी मार रहे हैं कि मेरे कंटेम्प्रेरीज आगे बढ़ गए हैं, तो मैं उनके लिए बहुत खुश हूँ, क्योंकि वो मुझे इंस्पायर करते हैं. और ये मैं सच्ची बोल रहा हूँ.
और मेरे लिए काम बहुत इम्पोर्टेंट है यार, तो मैं जब एक फिल्म करता हूँ ना तो मैं पूरी शिद्दत से करता हूँ एंड फुल 200% एफर्ट के साथ, एंड आई डोंट ट्राई टू फील गुड और बैड अबाउट गेटिंग. आई थिंक कंपैरिजन इज द थीफ ऑफ जॉय, इट्स अ वेरी फेमस कोट. सो आई डोंट बिलीव कि बाहर क्या हो रहा है, आई ओनली बिलीव इन माई स्फीयर. 2002 में मैंने अपना पहला नाटक किया था पृथ्वी थिएटर में, 21 साल हो गए अब. I would like to know what my contemporaries were doing in 2002 and what they were doing at 16 years of age to answer your question if you have to write that. But I won't, because that's their journey and this is mine. And I have done what I have in my way, and that is how I will live my life. I will not be boxed. I will not be in systems. I will do what I believe in and I will find a way to do it. इसीलिए first year films शुरू हुआ है. क्योंकि मैं फिल्में नहीं बना सकता था, आई विल बी ऑनेस्ट, अभी भी नहीं बना सकता हूँ. लेकिन कुछ लोग हैं जिनको ट्रस्ट है मेरे टैलेंट पे, जिनका मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, और जो बिलीव करते हैं कि हम जिस प्रकार की कहानियाँ कह रहे हैं वो ज़रूरी है, चाहे वो मोना डार्लिंग सोशल मीडिया थ्रिलर हो जो अमेजोन पे है, या हम भी अकेले हैं हो जो डिजनी प्लस हॉटस्टार पे LGBTQ फिल्म है, या अब लकड़ बग्गा हो जो एनिमल बेस्ड फिल्म है. सो वी आर सेइंग थिंग्स विद, and it's important to have different kinds of voices in a society, and I'm just trying to be as original to my true self. ek cheez main bolunga jo main soch raha hu, jo main bol raha hu aur jo main kar raha hu wo hamesha sync mein hoga, and it will piss some people off, but I don't care about that. Riddhi ji, aap se janna chahenge, ma'am yahan pe रिद्धि जी, आपकी क्या चॉइस थी, मतलब आपने अपना डेब्यू ये फिल्म से चुना है तो क्या रीजन था इसको चुनने का, मतलब? I met अंशुमन एंड विक्टर, और मुझे तीन चीजों की वजह से मैंने हाँ बोला था. सबसे पहले कि जैसे ही मैंने सुना कि एनिमल सेंट्रिक फिल्म है तो आई वाज इंटरेस्टेड. सेकंड, उन्होंने बोला क्राव मागा, एंड मैं उस टाइम पे ढूंढ रही थी मेरे घर के आसपास कहाँ मैं क्राव मागा सीख सकती हूँ. आई वांटेड टू लर्न इट जस्ट फॉर माय सेल्फ पर्सनली. सो द मोमेंट अंशुमन सेड देयर इज अ बिट ऑफ क्राव मागा, यू विल हैव टू ट्रेन, आई वाज लाइक व्हाट. एंड थर्ड, आई थिंक देयर इंटरेस्ट इन मी, व्हेन अंशुमन एंड विक्टर वर टॉकिंग टू मी, मेरे लिए बहुत जरूरी है कि जो टीम है